Hello students, today we will discuss class 9th poem Wind from your English book Beehive. This poem was written by Subramania Bharti in Tamil and later it was translated by A.K.Ramanujan. So, it is not an English poem, it is from Tamil and it is being translated. Now let's begin with the poem. Here, the poet is giving instructions to the wind that wind, you should come softly, आराम से आना. Don't break the shutters of the windows. Shutters को break मत करो. Don't scatter the papers. Scatter means separate मत करो papers को, इधर उधर मत फैलाओ. Don't throw down the books on the shelf. जो books shelf पे रखी हैं उन्हें throw मत करो. देयर लुक व्हाट यू डिड, देखो तुमने क्या किया. मीन्स जो पोएट ने इंस्ट्रक्शंस दिए होते हैं विंड उसके ऑपोजिट ही सब कुछ करती है. यू थ्रू देम ऑल डाउन, तुमने सब कुछ गिरा दिया. यू टोर द पेजेस ऑफ द बुक्स, तुमने बुक के पेजेस को टोर कर दिया. मीन्स सेपरेट कर दिया, फाड़ दिया. यू ब्रॉट रेन अगेन, विंड के आने से बारिश भी आ जाती है. एंड देन पोएट सेड यू आर वेरी क्लेवर एट पोकिंग फन एट वीकलिंग्स. वीकलिंग्स वो पीपल होते हैं जो वीक होते हैं, मतलब डिस्ट्रक्शन को फेस नहीं कर पाते. तो कहती है कि तुम बहुत ही ज़्यादा क्लेवर हो उन वीक लोगों का मजाक उड़ाने के लिए. ये सब अभी पोएट विंड को कहता है. After that, poet said, frail crumbling houses, crumbling doors, crumbling rafters, crumbling wood, crumbling bodies, crumbling lives, crumbling hearts. Frail means weak, crumbling means to break. Means poet कहता है कि तुमने जो weak houses हैं उन्हें break कर दिया. Doors को, rafters होते हैं जो roof को support करते हैं नीचे से. वुड को, बॉडीज़ को, लाइव्स, इवन जिनके जो लोग होते हैं जिनके हार्ट बहुत वीक हैं, उन्हें जो डिफ़िकल्टीज़ को फेस नहीं कर पाते, तुमने उनके हार्ट्स को भी क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया. The wind god winnows and crushes them all. Winnowing is a process which is used by the farmers to separate grain from husk. Look at the picture. इसमें आप देख सकते हो कि farmer grain को separate कर रहा है from husk. Husk means छिलका. तो ऐसे ही wind god ने सब कुछ winnow and crush कर दिया. Now here the poet is telling us that he won't do what you tell him. So come, let's build strong homes. Let's join the doors firmly. Practice to firm the body. Make the heart steadfast. इट मीन्स वो कहना चाहते हैं कि विंड गॉड जो है वो हमें वो नहीं करने देंगे जो हम विश करते हैं. सो फॉर दिस हमें ही स्ट्रॉन्ग होम्स बिल्ड करने पड़ेंगे. डोर्स के जॉइंट को स्ट्रॉन्ग करना होगा. हमें प्रैक्टिस करना होगा कि अपनी बॉडी को फर्म मीन्स सॉलिड रख सकें और अपने हार्ट को भी डेडिकेटेड बनाएं. वीकलिंग्स के जैसे बिहेव ना करें. स्टेड फास्ट, लाइक रेडी, स्टेडी एंड गो. और वो कहते हैं अगर हम ऐसे करेंगे देन विंड विल बी फ्रेंड्स विद अस, कि विंड हमारी दोस्त बन जाएगी. इन द एंड ही सेज द विंड ब्लोज आउट वीक फायर्स. मीन्स जो विंड है वीक फायर को ब्लोज आउट, बुझा देती है. ही मेक स्ट्रॉन्ग फायर्स रोड एंड फ्लरिश. स्ट्रॉन्ग फायर को वो और भी ज़्यादा ग्रो करती है. हिज फ्रेंडशिप इज़ गुड. विंड से फ्रेंडशिप करना अच्छा है. वी प्रेज हिम एवरी डे. हम उसको डेली प्रेज करते हैं. सी स्टूडेंट्स, वी गेट अ वेरी गुड मैसेज फ्रॉम द लास्ट लाइन दैट हमें ऑलवेज स्ट्रॉन्ग रहना चाहिए. लाइक जैसे विंड हेल्प करती है स्ट्रॉन्ग फायर को और ग्रो करने में, सिमिलरली सिचुएशंस को हमें भी बोल्डली फेस करना चाहिए. किसी भी चीज़ से डरना नहीं चाहिए. So I hope you all understood the poem completely. Thanks for watching.